तो हेलो गाइस, वेलकम बैक। तो भाई आज मैं आपको बताने वाला हूँ टीवीएस रेडियन की एक बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम, जो कि भाई मुझे इसे यूज़ करते हुए हो चुके 5 मंथ्स, बट ये प्रॉब्लम है कि कम नहीं हो रही है, बढ़ती जा रही है। तो मैं आपको दिखाता हूँ एक प्रॉब्लम। अभी मॉर्निंग है और ये प्रॉब्लम डेली मॉर्निंग में आती है। मॉर्निंग या फिर हम थोड़ी देर बाद बाइक को चलाते हैं अगर बंद करके तो आती है। तो भाई देखिए आवाज़, तो ये भाई बहुत ही गंदी आवाज़ आती है, बहुत ही अनोइंग सा साउंड आता है। सुनिए आप, बहुत ही गंदी आवाज़ आती है भाई ये सुबह सुबह। मतलब 1 किलोमीटर तक जब तक आप गाड़ी चलाओगे नहीं, जब तक होगा नहीं है।